दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? आई हो सब लोग बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने घर वालों के साथ व्यस्त होंगे। तो दोस्तों, आज की ब्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है करीबन सुबह के 12 बजे से। दिन के 12 बजे से, सुबह भी नहीं, दिन के 12 बजे से। और अभी हम आए घर पे। हमारी ना ये पूरा मतलब उधर से लेके इधर तक ना कोई नहीं है घर पे। माँ और दीदी वगैरह है, वो भी घर के अंदर ही है। तो बस अभी नहा धो के बैठे, अब खाना खाएंगे। मम्मी वो आ जाएंगे अगर हमसे तो दिखाती हूँ आपको। पीछे उधर से हमारा ये पूरा जो इधर 4-5 परिवार रहते हैं लगभग उनका ही घर है इधर। दिखाती हूँ। तो कुछ इस प्रकार से हो रखा है सुबह का दिन का मौसम और 12 बजे के लगभग। और सामने हमारा गुन्नी बिल्ली है, पूरे 4-5 परिवार है तो उनका सबका है, तो सबके घरों पे जाता है। वैसा सामने सो रखी है बिल्कुल। दूर से ना कोई इसको ना भाग या इसका कोई बच्चा ही बताएगा। तो आप देख सकते हो ऐसे देख रही है जिन जिन। तो देख सकते हो आप लोग, कुछ ऐसा है मौसम आज का। और सामने से हमारा खूबसूरत घर और ताई जी और का घर, दीदी और का घर है सामने पूरा। तो दोस्तों, आप लोगों को ना एक चीज़ बताती हूँ ना, मैंने कपड़े सिल रखे थे अपने लिए नहीं, अपनी दी के लिए। तो बताती हूँ आपको कैसे सिल रखे हैं। मुझे कमेंट में बताना कैसे सिल रखे हैं, तो बताती हूँ आपको। कुछ ऐसा है दोस्तों, ऐसा सिल रखा है कुछ। पूरा तो दिख नहीं रहा होगा, हाइट भी नहीं है मेरी उतनी कि दिखा पाऊँ, बस इतना ही है। कुछ ऐसा सिल रखा है। अगर ठीक सिल रखा होगा ना तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। ऐसा कुछ ऐसा है दोस्तों। जो इसकी नीचे की लेंथ, ये डिज़ाइन है ना, ये मेरे को बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लग रहा है इसका नीचे का डिज़ाइन। तो कुछ ऐसा है सूट। और ना गाँव में बहुत तगड़े वाली धूप। दोस्तों, आजकल ना गांव में ना पहाड़ में काफल हो रखे हैं, काफल जिसमें ये कुछ इस प्रकार से काफल ये रखा होगा। तो ये रहे कुछ इस प्रकार से काफल। कल मम्मी लेके आई थी जंगल से, मम्मी गई थी भांज के लिए तो वहाँ से लेके आई है। देख सकते हो, जिसका खाने का मन कर रहा है ना, तो भाई आजकल आ जाओ उत्तराखंड में, खा लो काफल। बहुत हो रखे उत्तराखंड में काफल आजकल। दोस्तों, अभी कुछ शाम का मौसम ऐसा हो रखा है, सामने है ओखली गाँव और कुछ ऐसा हो रखा है शाम का मौसम। बिल्कुल बारिश आने वाली है अभी, जबकि मतलब 5:30 हो रहा है। और ऐसा लग रहा है कि शाम के 6 बज गए होंगे, क्योंकि ऐसा गांव में तो 6:30 बजे से अंधेरा होने लगता है। तो ऐसे ही लग रहा है कि अंधेरा होने वाला है, पर मौसम ख़राब हो रखा है, बिल्कुल बारिश आने वाली है। और ना गांव में ना झंगोरा भी इतना बड़ा हो ही चुका है, थोड़ा थोड़ा बड़ा तो हो ही गया है। बारिश आई थी बीच में। और इधर है हमारा खेत, इस साइड तो कुछ हो ही नहीं रखा है, उस साइड हो रखा है थोड़ा बहुत। तो ऐसा है कुछ। और
तो दोस्तों शाम के टाइम बारिश आ चुकी है, करीबन 6 बज गए हैं, 6:30 हो गया है। 6:30 तो नहीं पर 6 बज गए होंगे। तो बारिश बहुत तगड़े वाली हो गई है गांव में। देख सकते हो गोले पड़ने भी स्टार्ट हो चुके हैं। ऐसे लगे जैसे लगता नहीं चौमास का महीना, वैसी बारिश आ रही है आजकल पहाड़ों में शाम के टाइम। तो बहुत भयंकर वाली बारिश आ रही है। और अब तो बिल्कुल मौसम साफ हो गया, ऐसा लग रहा है कि सुबह का मौसम होगा, उजाला उजाला हो गया पूरा। तो ऐसा हो रखा है, मौसम कुछ साफ हो रखा है। और ये रही बेचारी इतनी बारिश में भी फ़ोटो खींच रही थी, पता नहीं क्या बीत रखी थी इस पे जो फ़ोटो खींच रही है ये भी।